आपकी इम्यूनिटी और डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग बनाती है, कफ एंड कोल्ड से बचाती है ये रेमेडी। 2 गार्लिक, 2 लौंग और 2 चम्मच प्योर हनी को मिक्स करके रात भर के लिए छोड़ दीजिए और सुबह इस मिक्सचर का खाली पेट सेवन करना शुरू करें। ये कॉम्बिनेशन आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग बनाता है, मेटाबॉलिक रेट को बूस्ट करता है, कफ एंड कोल्ड, सर्दी जुकाम खांसी से दूर रखता है। इसके अलावा आपके बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी बैलेंस करने में हेल्पफुल है। स्किन पे नेचुरल ग्लो लाता है, पिंपल्स और एक्ने को कम करता है। पर जो लोग डायबिटीज से परेशान है वो ध्यान रखें कि इसमें हनी ना ऐड करें। लगातार 30 दिनों तक इसका सेवन करें और चेंजेस खुद नोटिस करें।